तो आज है हमारे साथ इतने सारे खिलौने, सारे के सारे खिलौने टूटे हुए हैं। तो चलो इन सब को हम बारी बारी से बनाते हैं। तो इन सब को रखते हैं साइड में और सबसे पहले हम बनाते हैं एक ट्रेन को। तो ट्रेन को बनाने के लिए सबसे पहले हमें ज़रूरी पड़ेगी 4 व्हील की। तो सबसे पहले फटाफट से मैं 4 व्हील को इकट्ठा कर लेता हूँ और ये रहा अपना 4 व्हील और बारी बारी इसमें हम लगाते हैं इसको इस तरीके से। ये पहला व्हील और ये दूसरा हमारा बन के तैयार हो गया है। और गाइस ये देख सकते हैं ये हमारा तीसरा भी लग के तैयार हो चुका है और बारी है लास्ट व्हील लगाने की। तो गाइस देख सकते हैं ये हमारा चौथा। तो यानी जो हमारा व्हील है वो ट्रेन में लग चुका है पूरी तरीके से। अब बाकी है इसमें डब्बे लगाने की। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो ये रहा इसका पहला डब्बा। तो इसको हम यहाँ पे लगाएंगे कुछ इस तरीके से। तो ये देखिए पहला डब्बा लग चुका है और ये रहा इसका दूसरा डब्बा। तो चलो इसको भी हम इसमें लगा देते हैं कुछ इस तरीके से। और गाइस देख सकते हैं हमारा जो दूसरा डब्बा है वो भी लग चुका है और इसमें बारी अब लास्ट डब्बे लगाने की। तो ये देख सकते हैं ये है इसका लास्ट डब्बा। तो चलो इसको इसमें हम लगा देते हैं इसको। तो गाइस देख सकते हैं हमारा जो ट्रेन है वो बन के तैयार हो चुका है। आप देख सकते हैं काफ़ी प्यारा लग रहा है और मैं अभी आपको इसको चला के दिखाता हूँ। तो ये कुछ इस तरीके से चलती है देख सकते हैं। तो चलो रखते हैं इसको साइड में और अब बनाते हैं हम एक हेलीकॉप्टर को। तो ये हमारा ग्रीन हेलीकॉप्टर है। तो इसको बनाते हैं। तो इसको बनाने के लिए इसकी ज़रूरत पड़ेगी एक और पार्ट की और ज़रूरत पड़ेगी इसकी और ज़रूरत पड़ेगी मुझे पंखों की। तो ये पंख है और एक पंख यहाँ है, मैंने साइड में रखा था। तो ये पंख ही है। चलो इसको बनाते हैं। तो इसको बनाने के लिए इन दोनों को पहले इस तरीके से अटैच करना पड़ेगा। उसके बाद ये जो हमारा पंखी वाला बिल है इसको इस तरीके से इसमें अटैच करना पड़ेगा ताकि हम पंखी को आसानी से सेट कर सकें। तो ये इसमें आएगी कुछ इस तरीके से। और ये देखें गाइस हमने इसमें सेट कर दिया इसको इस तरीके से। और ये अरे ये चल क्यों नहीं रहा है, ओ थोड़ा सा दिक्कत आ चुका है इसमें। तो गाइस देख सकते हैं हमारा जो हेलीकॉप्टर है लगभग तैयार हो चुका है और अब बारी है इसमें पंखे लगाने की। तो ये रहा इसका पंख और इसमें कुछ इस तरीके से हम इसको फिट करेंगे। ये देखें गाइस पहला पंख ही फिट हो चुका है और गाइस ये दूसरा भी फिट हो चुका है और बचा अब ये तीसरा। तो गाइस देख सकते हैं हमारा जो पंखी है वो सेट हो चुका है और जो हमारा हेलीकॉप्टर था वो बन के तैयार हो चुका है और ये काफ़ी प्यारा लग रहा है। जिसमें इसमें 2 लोग भी बैठे हुए हैं, आप देख सकते हैं। ये मैं आपको दिखा दूँ, ये देखिए इसमें 2 लोग भी बैठे हुए हैं और काफ़ी प्यारा लग रहा है। तो चलो इसको चला के देखते हैं अपन। ओह कितना ऑसम लग रहा है, ओह माय गॉड। तो चलो इसको अपन रखते हैं इसको साइड में और अब बनाते हैं दूसरे ट्रेन को। ओ भाई साहब, तो चलो इसको बनाने के लिए मुझे 4 व्हील की ज़रूरत पड़ेगी। तो 3 हमारे पास है और एक चौथा। तो फटाफट से इसको हम बनाते हैं कुछ इस तरीके से। और इसमें पहला व्हील लग चुका है ये देखें और ये अब गया इसमें दूसरा व्हील। तो देख सकते हैं आप इसमें दूसरा भी व्हील लग चुका है और ये बारी है इसमें तीसरे व्हील लगाने की, वो भी लग चुका है। और ये लास्ट, ओ माय गॉड। तो हमारा जो बिल है फटाफट लग के तैयार हो चुका है और अब बारी है इसमें डब्बे लगाने की। तो चलो इसमें ये तीसरा डब्बा, तो ये बैग का डब्बा है तो इसको हम बैग में लगा देते हैं। इसको कुछ इस तरीके से आएगा और ये इसको यहाँ लगा देते हैं एक डब्बा यहाँ। तो देख सकते हैं और इसमें लास्ट डब्बा लगाते हैं हम इधर। तो ये देखें गाइस, अरे ये डब्बा तो उखड़ रहा है। तो चलो इसको भी लगा देते हैं। तो गाइस देख सकते हैं हमारा जो ट्रेन है वो बन के तैयार हो चुका है और अब बारी है इसको चलाने की। तो चलो इसको हम चला के मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। तो ये देखें, तो चलो इसको भी रखते हैं अपन साइड में और अब बनाते हैं लास्ट हेलीकॉप्टर के। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। और इसको बनाने के लिए हमको सबसे पहले इन दोनों को एक साथ इकट्ठा करना पड़ेगा कुछ इस तरीके से। ये गाइस कुछ इस तरीके से इकट्ठा करना पड़ेगा और अब बारी इसमें पंखी वाली लगाने की ज़रूरत है इसमें। तो इसको इस तरीके से हम लेके जाएंगे यहाँ पे और फिट करेंगे। तो चलो फिट करके दिखाता हूँ। तो गाइस देख सकते हैं हमारा बन के तैयार हो चुका है और अब बारी इसमें कुछ इस तरीके से पंखी लगाने की। तो हमारा पहला पंखी लग चुका है और ये रहा इसमें दूसरा पंखी और ये अब लास्ट पंखी रहा तीसरा। ओह माय गॉड। तो ये देख सकते हैं हमारा जो हेलीकॉप्टर बन के तैयार हो चुका है। तो फटाफट से आप लोग वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो देखिए अब मैं आपको सारा को एक बार दिखा देता हूँ, ये देखिए गाइस। तो ये रहा हमारा आज का वीडियो। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।